फ्रेंड्स, मैं हूं नवीन वागत्रे। दोस्तों, मैं हमेशा आपके लिए हेल्थ रिसर्च, हेल्थ फील्ड में जो भी नए नए अपडेट्स आते हैं, जो रिसर्चेस होती है, वो लेकर आता हूं। तो ऐसे ही आज एक नई रिसर्च लेकर आया हूं जिसमें साइंटिस्ट लोगों ने पता लगाया है कि दिन में सोना या तो फिर अगर आप दिन में खर्राटे लेकर सोते हैं तो आपको ग्लूकोमा का खतरा बढ़ सकता है। आइए क्या है रिसर्च जानते हैं। रात में भरपूर नींद न ले पाना, दिन में नींद आना और खर्राटे भरने से आंखों पर बुरा असर पड़ता है। लंबे समय तक यह समस्या होने पर ग्लूकोमा अर्थात काला मोतियाबिंद होने का जोखिम बढ़ जाता है। समय पर इलाज न मिल पाने से दृष्टिहीनता का खतरा भी इसमें बढ़ जाता है। ग्लूकोमा के कारण आंखों की रोशनी चली जाने के बाद दोबारा नहीं लौटती है। शोधकर्ताओं ने बताया है कि भरपूर नींद न लेने की स्थिति में यह किसी भी उम्र के लोगों को हो सकता है। बुजुर्गों, विशेषकर पुरुषों, धूम्रपान करने वालों में यह आम समस्या है। बीएमजे ओपन जर्नल में प्रकाशित शोध में ब्रिटेन के बायोबैंक अध्ययन में भाग लेने वाले 4 लाख से ज्यादा लोगों के डेटा का आकलन किया गया। इस स्टडी में 40 से 69 आयु वर्ग के लोगों को शामिल किया गया था। अध्ययन में शामिल लोगों से उनकी नींद की आदतों के बारे में जानकारी जमा की गई थी। 2010 से 2021 तक चले इस अध्ययन के दौरान ग्लूकोमा के 8,690 मामलों को पहचान की गई। आंकड़ों के आधार पर शोधकर्ताओं ने पाया कि स्वस्थ नींद पैटर्न वाले लोगों की तुलना में खर्राटे और दिन की नींद में ग्लूकोमा का जोखिम 11% बढ़ गया। वहीं अनिद्रा और छोटी या लंबी नींद लेने वालों में यह जोखिम 13% तक बढ़ गया था। अच्छी नींद न होने से निर्णय लेने की क्षमता, स्वभाव, सीखने की क्षमता और याददाश्त पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। शोधकर्ताओं के अनुसार 2040 तक दुनिया भर में 11.2 करोड़ लोग ग्लूकोमा से प्रभावित हो सकते हैं। आंख से दिमाग को जोड़ने वाली तंत्रिका पर असर। ग्लूकोमा आंख से दिमाग को जोड़ने वाली ऑप्टिक तंत्रिका को प्रभावित करता है। इसमें आंख के प्रकाश संवेदनशील कोशिकाओं का क्षरण होता है। सही समय पर इलाज न होने पर ग्लूकोमा से आंखों की रोशनी हमेशा के लिए जा सकती है। इस तरह की हेल्थ रिसर्च, हेल्थ अपडेट्स वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें।